بسم الله الرحمن الرحيم. محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ذی وقار معزز حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر انسان ترے چیزاں نوں پسند کردا ہے، کوئی بھی ذی شعور سمجھدار اور عقل مند انسان انہاں ترے چیزاں توں انکار نہیں کرتا، بلکہ انہاں ترے چیزاں نوں پسند کرتا ہے اور انہاں دی تمنا اور آرزو کرتا ہے. سب تو پہلی چیز جس نوں ہر انسان بلکہ ہر شے پسند کرتی ہے وہ ہے آزادی. دوسری چیز حب الوطنی، یعنی اپنے وطن نال محبت اور پیار. اور تیسری چیز ہے جس نو ہر کوئی پسند کرن والا ہے وہ ہے امن. آزادی، حب الوطنی اور امن، اترے چیزاں ایسی ہیں کہ انہوں ہر بندہ ہر انسان پسند کرتا ہے. ہر انسان چاہتا ہے کہ میں آزاد ہوں، اور ہر انسان اپنے وطن نال، اپنے مسکن نال، اپنے گھر نال محبت کرتا ہے. اور ہر ہی سمجھدار انسان چاہتا ہے کہ معاشرے دے اندر امن ہوئے، فساد اور بگاڑ نہ ہو. آزادی اللہ پاک دی بہت بڑی نعمت ہے. قرآن پاک وچ اللہ پاک نے فرمایا ہے سورہ انفال وچ آیت نمبر 26، اللہ فرماندے ہیں وَاذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ. اے ایمان والے ہو، اس وقت نو یاد کرو جدہ تواڈی تعداد تھوڑی آئی،
तुसा जमीन विच कमजोर तर समझे वेंदे हाए। अल्लाह पाक ने फिर तुहानू टिकाणा भी दिता है, तुहाडी मदद भी फरमाई है और तुहानू रिज़क भी दिता है। तुसा आजाद हो गए हो, क्यों ये अल्लाह पाक ने तुहानू आजादी क्यों दिती है? ला अल्लाकुम तशकुरून, ताकि तुसा अल्लाह दी इस नेमत दा शुक्र अदा कर। सुभान, आजादी अल्लाह पाक दी नेमत और इस नेमत ते अल्लाह दा शुक्र अदा करना चाहिए। आजादी की कदर उस बंदे को पूछो कि जेड़ा बंदा कायद है या गुलामी की जिंदगी गुजार रहा है, पाबंदी विच है, अपनी मर्जी नाल आजान नहीं दे सकता, अपनी मर्जी नाल नमाज नहीं पढ़ सकता, अपनी मर्जी नाल मस्जिद विच नहीं जा सकता, अपनी मर्जी नाल इस्लामी लिबास नहीं पा सकता। जिस बंदे दे उत्ते ये पाबंदियां हैं, उस दे कोलों पता लग सी भाई आजादी कितनी बड़ी नियामत है। कुराने पाक विच अल्लाह पाक ने बनी इसराइल दे उत्ते जेड़े इनामात फरमाए हैं उन्हां दा जिक्र फरमाया। सूरह बकरा दे अंदर अल्लाह पाक ने 8 इनाम जिक्र किए। अल्लाह फरमाते हैं कि मैं 8 इनाम ते बड़िया नेमता बनी इसराइल दे उत्ते कीतिया हन। सुभान अल्लाह, कितनी नेमता। और फिर अल्लाह पाक ने उन्हां नेमता विचों एक नेमत दा जिक्र कीता है। अल्लाह फरमाते हैं कि असां तुहानू आजादी अता फरमाई है। ऐ बनी इसराइल, असां तुहाडे बाप दादा नूं आजादी अता फरमाई है। ए मैं अल्लाह दी उन्हां दे उत्ते क्या हां नेमत। आओ जरा कुरान पाक दा अंदाज सुनो, आजादी कितनी बड़ी नेमत। अल्लाह मैनू ते तुहानू भी इस आजादी की कदर की तौफीक अता फरमाए। अज असी आजाद हाँ, अपने मुल्क के अंदर, अपने वतन के अंदर, अपने इलाके के अंदर, ये अल्लाह पाक की साढ़े ते नियामत है। वरना दुनिया के हालात देखो, मुसलमानों को उन्हां दा खून बहाया जा रहा है, टुकड़े टुकड़े किया जा रहा है। अल्लाह अल्लाह, तो अल्लाह पाक ने सानू कलमा भी नसीब किया, ये भी अल्लाह की नियामत। आजादी दी ये भी अल्लाह की नियामत। फिर अपना वतन ते मुल्क दिता, ये भी अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नियामत है। फरमाया हुआ इज नजैनाकुम मिन आल फिरऔन يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي عظیم۔ سورۃ البقرہ پہلا پارا اور آیت نمبر ہے 49۔ اللہ فرما دین او بنی اسرائیلیو اس وقت نو یاد کرو، اذ نجیناکم من آل فرعون जदा असा तुहानू निजात दिती आई फिरौनियां दे कोलों, यसूनकुम सू अल अज़ाब
ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਖਾਂਦੇ ਹਨ ਬੁਰਾ ਅਜ਼ਾਬ ਕਿਹੜਾ ਅਜ਼ਾਬ ਜੋ ਜ਼ਬਹੂਨ ਅਗਨਾਕੁਮ ਵਯਸਤਹਿਯੂਨ ਨਿਸਾਕੁਮ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਫਿਰਾਉਨੀਆਂ ਉਹ ਤੁਹਾਡਿਆਂ ਲੜਕਿਆਂ ਅਤੇ ਬੇਟਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਬਹ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਵਯਸਤਹਿਯੂਨ ਨਿਸਾਕੁਮ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਛੋੜ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿੱਤੀ ਏ ਨਜਾਤ ਦਿੱਤੀ ਏ ਇਸ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਚਾਇਆ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਔਰ ਇਸੇ ਉਨਵਾਨ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਸੂਰਾ ਕਸਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ 20ਵਾਂ ਪਾਰਾ ਸੂਰਾ ਕਸਸ ਪਹਿਲਾ ਰਕੂ ਏ ਸੂਰਾ ਕਸਸ ਦਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੰਨਾ ਫਿਰਾਉਨ ਅਲਾ ਫਿਲ ਅਰਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰਾਉਨ ਹਾ ਉਹ ਬੜਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨੇ ਮਿਸਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੜਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੜਾ ਸਮਝਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਉਸਨੇ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਬਨੀ ਇਸਰਾਇਲ ਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਅਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਦੀ ਸੂਰਤ ਕਿਆ ਹੈ ਕਿ ਉਸਨੇ ਬਨੀ ਇਸਰਾਇਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੇਟੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਫਿਰਾਉਨ ਕੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਬੋਲੋ ਕਤਲ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਬੱਚੀ ਵੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨੂੰ ਛੋੜ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਕਤਲ ਕਰਾਉਂਦਾ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਗੇ ਨਸਲ ਨਾ ਚੱਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖਾਨਦਾਨ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਇਹ ਸਾਰੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਵੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਬਨੀ ਇਸਰਾਇਲ ਵੇਖੋ ਕਿ ਇਸ ਗੁਲਾਮੀ ਅਤੇ ਸਖਤੀ ਤੋਂ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਿਜਾਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕੀ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਿਜਾਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਖਿਤਾਬ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦਾ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਨੀ ਇਸਰਾਇਲ ਇਹਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੇਕਿਨ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਪ ਦਾਦਾ ਮੁਰਾਦ ਹੈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਯਾਦ ਕਰੋ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰਾਉਨ ਦੇ ਸ਼ਿਕੰਜੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਇਨਾਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਆਜ਼ਾਦੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਕਿਆ ਹੈ ਬੋਲੋ ਨਿਆਮਤ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਨਿਆਮਤ ਹੈ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾਇਜ਼ ਫਰਕਨਾ ਬਿਕੁਮੁਲ ਬਹਰਾ ਫਾਨਜੈਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਫਾੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਫਾੜ ਦਿੱਤਾ ਦਰਿਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਕਫਾ ਤੇ ਫਰਕ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਫਾੜਾ ਯਾਨੀ ਰਾਹ ਬਣਾਏ ਔਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨੂੰ ਹਲਾਕ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਹੈ ਨਿਆਮਤ ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਫਰਕ ਨਾ ਬੇਕੁਮੁਲ ਬਹਰਾ ਅਸਾਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਫਾੜਾ ਯਾਨੀ ਦਰਿਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਹ ਬਣਾਏ ਮੂਸਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਰਾਸਤੇ ਤੇ ਦਰਿਆ ਆ ਗਿਆ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰਾਉਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲਸ਼ਕਰ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਬਨੀ ਇਸਰਾਇਲ ਨੂੰ ਪਕੜਨ ਵਾਸਤੇ ਮੂਸਾ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦਾ ਲਸ਼ਕਰ ਤੇ ਜਮਾਤ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰਾਉਨ ਦਾ ਲਸ਼ਕਰ ਹੈ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ ਇੰਜ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਹਮਣੇ
दरिया आ गया, सामने पानी आ गया, रास्ता कोई नहीं, कोई कश्ती नहीं, कोई पार होने का जरिया नहीं, कोई तरीका ते हेला नहीं। और जड़े वेले बनी इसराइल वेख के अगे दरिया आ गया, ते पिछे फिरौन आ गया, पिछे अल्लाह। शेखुल कुरान हजरत मौलाना गुलामुल्ला खान रहमतुल्लाह अलैह रावलपिंडी वाले ओ इस मकाम ते जुमला इरशाद फरमांदे होते हैं, सुभान अल्लाह। बनी इसराइल आखन लगे ऐ फिरौन, ऐ मूसा अलैह सलाम, हुण असां केड़े पासे जाइए, अगे दरिया दियां मौजां ते पिछे फिरौन दियां फौजां। अगर अगे जाइए ते दरिया दियां मौजां, असां दरिया बुर्द होंदे आं, जे अगर पिछे हटिए ते पिछे फिरौन दी फौज आ रही है। अगे जाइए तां वी निजात नज़र नहीं आ रही, जे पिछा हटिए ते तां वी निजात नहीं नज़र आ रही। अल्लाहु अल्लाह, अल्लाह करीम ने फरमाया मेरे पैगंबर मूसा अलैहि सलाम अपनी लाठी अपना आसा अपनी सोटी जरा पानी ते मार मेरा पैगंबर। हजरत मूसा अलैहि सलाम ने सोटी मारी है, अल्लाह पाक ने 12 रास्ते बना छोड़े। कितने राह बना छोड़े? 12 रास्ते। अल्लाह हु अल्लाह, मूसा अलैहि सलाम ने अपनी कौम को तसल्ली दीती है, नहीं नहीं घबरावण की जरूरत नहीं, इन्नमा या रब्बी, मेरे नाल मेरा रब है, मेरे नाल मेरा रब है, सयादीन ओ अन करीब कोई रास्ता ते राह बना दे सी, उसकी मदद मेरे नाल जरूर आनी है, लिहाजा डरना नहीं। अल्लाह फरमाते मेरे पैगंबर अपनी लाठी मार दरिया ते, मूसा अलैहि सलाम लाठी मारी, सड़का कितनिया बन गईया, कितनिया 12 कबीले बनी इसराइल दे, हर कबीले ते हर जमात वास्ते अल्लाह पाक ने अलग रास्ता बना दिता, दरिया दे अंदर अलग सड़क बना दिती है। अल्लाह फरमांदे ने सारे पार हो गए, जेड़े वेले फिरौन आया उसने अपना घोड़ा सटे दरिया दे अंदर, फिरौन दा घोड़ा चलदिया चलदिया जेड़े वेले इस किनारे ते लग्या, इदो फिरौन दा घोड़ा इस किनारे ते, उदो आखरी बंदा दाखिल पे होंदा है। अल्लाह फरमांदे ने पानी नू हुक्म दिता, अल्लाह पाक ने हुण चल मेरे हुक्म नाल, हुण के कर मेरे हुक्म नाल ही रुकिया आए, हुण मेरे हुक्म नाल चल। अल्लाह पाक ने फिरौन नू गर्क कर दिता, ते बनी इसराइल नू के कर दिता, पार कर छोड़िया। अल्लाह फरमांदे ने वा अगरक ना आल फिरौन वा अंतुम तनजुरून, ओ बनी इसराइल मेरी नियामत याद करो, मैं दरिया दे अंदर खुश्क रास्ते बना के सड़क बना के तुहानू पार कीता है, ते तुहाडी अखां दे सामने तुहाडे दुश्मन नू हलाक कीता है, तुहानू की कर छोड़ा आजाद। मालूम होया आजादी क्या है? बड़ी बोलो। अल्लाह फरमांदे ने अंतुम तन जरूर, तुसा वेख रहे हो अपनी अखां नाल। एक बंदा है, किसी नू खबर मिले कि मेरा दुश्मन हलाक हो गया है, उसनू खुशी हो सी, लेकिन एक बंदा है जिसनू खबर मिले, जेड़ा वेखे अपने अखां नाल कि मेरा दुश्मन हलाक होता पे, उसनू कुछ ज्यादा ही खुशी हो सी। अल्लाह फरमांदे ने वा अंतुम तन जरूर, ऐ बने इसराइल, मैं अल्लाह ने तुहाडे ते नियामत कीती है, तुसा वेख रहे हो मैं तुहाडी अखां दे सामने तुहाडे दुश्मन नू हलाक कर छोड़ रहा। अल्लाह अल्लाह, तां जेड़ी आजादी है ए अल्लाह पाक दी बड़ी नियामत है, अल्लाह पाक दी, सानू इहदे उत्ते शुक्र अदा
करना चाहिंदा है, सानू की करना चाहिंदा, शुक्र अदा करना चाहिंदा। अल्लाह हो अल्लाह, अल्लाह पाक दियां तारीफां करनी चाहिए कि या अल्लाह तू सानू आजादी दी है, कलमा भी नसीब किया, इत आजाद भी पैदा किया, असा काफरां दे शिकंजे विच ਇਹ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹਾਂ। ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਨਿਆਮਤ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਨੰਬਰ ਦੋ, ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਵਤਨ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ, ਆਪਣੇ ਮਸਕਨ ਨਾਲ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਾਲ। ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਮੁਹੱਬਤ। ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਮੁਹੱਬਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਮਿਸਾਲ ਵੀ ਮੈਂ ਦੇ ਦੇਵਾਂ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਵਿੱਚੋਂ, ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਹਦੀਸ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਸਾਲ ਦੇਵਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਵਤਨ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਬਸਤੀ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਨਾਲ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿਤਨਾ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਕਿਤਨੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੁੰਦੀ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਅਹਿਮਦ ਮੁਜਤਬਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਗਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਬਾਦਤ ਪੈ ਕਰੇ ਦਿਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਵਹੀ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਜਬਰਾਈਲ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਆ ਗਏ ਔਰ ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਕੋਲ ਵਹੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਸਾਰਾ ਵਾਕਿਆ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਮਕਸੂਦ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੰਬਾ ਵਾਕਿਆ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਜਬਰਾਈਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਪੜ੍ਹੋ ਏ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ, ਇਕਰਾ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ, ਪੜ੍ਹੀਏ ਏ ਮੁਹੰਮਦ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਮਾਨਾ ਬੇਕਾਰ ਇਨ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ। ਦੂਸਰੀ ਮਰਤਬਾ, ਫਿਰ ਤੀਸਰੀ ਮਰਤਬਾ ਆਪਣੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਗਾਇਆ, ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਦਬਾ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਕਰਾ ਬਿਸਮੇ ਰੱਬਕਾ, ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਇਕਰਾ ਬਿਸਮੇ ਰੱਬਕਾ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ ਘਰ, ਹੁਣ ਘਰ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਆਏ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੀ ਹੈ, ਵਜੂਦ ਤੇ ਕੱਪ ਕਪੀ ਤਾਰੀ ਹੋ ਗਈ। ਅੱਲਾਹ, ਕੱਪ ਕਪੀ ਤਾਰੀ ਹੋ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਕੰਬਦੇ ਪੈਰ ਸਾਰਾ ਵਜੂਦ ਕੰਬਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਸੈਯਦਾ ਹਦੀਜਤੁਲ ਕੁਬਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਜ਼ੌਜੇ ਰਸੂਲ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਜ਼ਮਮੇਲੂਨੀ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਕੰਮਲ ਓੜੋ। ਸੈਯਦਾ ਖਦੀਜਾ ਨੇ ਕੰਮਲ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਾ ਖਦੀਜਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਤਸਲੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ। ਤਸਲੀਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਸੈਯਦਾ ਖਦੀਜਾ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਲੈ ਗਈਆਂ ਆਪਣੇ ਚਾਚਾ ਜ਼ਾਦ ਭਾਈ ਵਰਕਾ ਬਿਨ ਨੌਫਲ ਦੇ ਕੋਲ, ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਤੌਰਾਤ ਦਾ ਆਲਮ ਹਾ। ਵਰਕਾ ਬਿਨ ਨੌਫਲ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਸੈਯਦਾ ਖਦੀਜਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਲੈ ਕੇ ਗਈਆਂ, ਉਸਨੇ ਜਦੋਂ ਵੇਖਿਆ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ, ਉਹ ਸਮਝ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਪੈਗੰਬਰ ਹੈ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ? ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਪੈਗੰਬਰ ਹੈ, ਆਖਰੀ ਪੈਗੰਬਰ ਹੈ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਵਰਕਾ ਬਿਨ ਨੌਫਲ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਾਸ਼ ਕਿ ਉਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੇਰੀ ਕੌਮ ਤੈਨੂੰ ਝੁਟਲਾ ਦੇਵੇਗੀ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਤਸਦੀਕ ਕਰਾਂ। ਕਾਸ਼ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਾਂ ਜਦੋਂ ਤੇਰੀ ਕੌਮ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰਾਂ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਵਾਂ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਾਸ਼ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੇਰੀ ਕੌਮ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰਾਂ। ਕਿਤਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆਖੀਆਂ ਬੋਲੋ? ਤਿੰਨ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਖਾਮੋਸ਼ ਰਹੇ। ਉਸ ਆਖਿਆ, ਬਈ ਤੁਹਾਡੀ ਕੌਮ ਤੁਹਾਡੀ ਤਕਜ਼ੀਬ ਕਰੇ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੇ ਹੋ ਗਏ? ਖਾਮੋਸ਼ ਰਹੇ,
कोई गल नहीं की अल्लाह दे नबी ने। फिर उसने दूसरी गल की कि तेरी कौम ने तेन तकलीफा देवनियां मेरे नबी ने कोई जवाब नहीं दिता। जेड़े वेले वर्का बिन नौफल कहता है कि तेरी कौम ने तेरू तेरे इलाके विचों काढ़ देवना है, हुण हुकुल वतनी आ रही है अपने इलाके नाल मोहब्बत। अल्लाह दे पैगंबर ने जेड़े वेले ए तीसरी गल सुनी फरमाया आवा मुखरे जिया ए वर्का बिन नौफल, क्या मेरी कौम मैनू मेरे इलाके विचों काढ़ दे सी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दिल विच भी वतन दी मोहब्बत जागी है ते आप नू फिकर पैदा हुई। वर्का बिन नौफल कहता है हाँ हाँ जेड़ा दावा तैं पेश करना है ओ दावा जिस पैगंबर ने भी पेश किया है उसनू अपने इलाके चों काढ़ दिता गया है। तो अल्लाह दे पाक पैगंबर दे दिल विच भी अपने वतन ते अपने जिथे नबी पाक पैदा होए मक्का मौलत उस जगह नाल मेरे पाक पैगंबर दे दिल विच भी के है मोहब्बत। अल्लाह अल्लाह ए वतन दी मोहब्बत ए इंसान दा फितरती तकाजा है। लिहाजा असी आजादी ते भी अल्लाह दा शुक्र अदा करते हैं ते अल्लाह पाक ने जिहड़ा सानू वतन दिता है ना इस वतन दे उत्ते इस नियामत दे उत्ते भी असी अल्लाह पाक दा शुक्र अदा करते हैं ते साढ़े दिलां विच अपने वतन दी अपने मुल्क दी मोहब्बत है। बोलो है ना जी, मुल्क पाकिस्तान नाल जिहड़ा साढ़ा मुल्क है साढ़े दिलां विच मोहब्बत है या कोई नहीं? इतनी मोहब्बत है कि असी अपने मुल्क दे दिफा वास्ते जान दा खून दा अपनी जान दे खून दा आखरी कतरा तक भी बहावण वास्ते तैयार। अपने मुल्क नाल सानू मोहब्बत है ते जेड़ा इस मुल्क पाकिस्तान दी तरफ मैली अख नाल वेखसी सारे मुसलमान ते सारे पाकिस्तानी उस दे मुकाबले विच एक जान बन के खड़े हुए सन। इंशाअल्लाह तो ये मुल्क जेड़ा अल्लाह पाक दी बड़ी नियामत है, ये हिंजे नहीं आया। वतन दी नियामत उन्हां लोगों को पूछो जेड़े दर बदर ठोकरा खा रहे हैं। ये इस मुल्क दे हुजूर दे पिछे बड़ियां कुर्बानियां हजारां ते लखां लोगों दे खून वहाए गए। अल्लाह अल्लाह ता अल्लाह पाक ने यह सानू नियमत अता की कुरबानिया का समरा ते कुरबानिया का नतीजा है। तो इस वास्ते मोहब्बत वतन नाल ए इंसान का फितरती तकाजा है। मेरे पाक पैगंबर भी फरमा रहे आवा मुखरेजिया, क्या ये लोग मैनू मक्का विचों कढ़ दे सन, यानी आप नू फिकर पैदा हुई। फिर वो वक्त आ गया अल्लाह दे पाक रसूल हिजरत करके जा रहे हैं और अल्लाह दे पाक पैगंबर जिहड़े वेले हिजरत करके जा रहे हैं पिछा मुड़ मुड़ के वेदे पै और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जुबान ते ए कलमा जारी है ए मक्का शहर ए मेरी बस्ती मक्का तू अल्लाह दी जमीन विचों अल्लाह नू बड़ा महबूब है, तू सब तो बेहतरीन खिता है जमीन दा। अल्लाह अल्लाह लौला अन्नी उखरज तो मिन कमा खरज तो, अगर मैनू इस तेरे विचों कढ़िया ना दिता जा रहा होंदा तो मैं अपनी मर्जी नाल कदे भी ना निकलदा। यानी इस तो साबित होए मेरे पाक पैगंबर नू अपने इलाके नाल कितनी मोहब्बत है। वो मक्का है जिथे मेरे पैगंबर दे रास्ते रोके गए, मेरे पैगंबर दे रस्ते ते कांटे बिछाए गए, मेरे पाक पैगंबर नाल मुआशी बाइकाट किया गया, मेरे पाक पैगंबर नू इजामां ते तकलीफां दित्तियां गईयां। लेकिन इसके बावजूद मेरे नबी फरमा रहे हैं अगर मैनू कढ़िया ना दिता गया होंदा तो मैं कदे भी तेरे विचों निकलदा ना। इस तो की साबित होया अल्लाह दे नबी नू अपने शहर नाल की है बोलो मोहब्बत है। मोहब्बत एक इंसान की तबीयत का तकाज़ा है।
और अपने शहर नाल मोहब्बत ते फिर अपने शहर ते मुल्क च रहना नसीब हो वजे जिस नू। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अनहु फरमांदे ने कि जिस बंदे नू चार चीज़ां मिल जाए ओ बंदा बड़ा सहादतमंद है। कितनी चीज़ां? चार चीज़ां। नंबर एक, बीवी होवे कहा मनण वाली, आखा मनण वाली बीवी जिस बंदे दी होवे ओ बंदा बड़ा सहादत वाला है। नंबर दो, हजरत अली फरमाया जिस दी औलाद फरमा बरदार होवे ओ भी बड़ा सहादतमंद इंसान है। नंबर तीन, जिस दे भाई अच्छे होवे ओ भी बड़ा सहादतमंद इंसान है। और चौथी चीज, हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने फरमाने के वा रिज़्क़ुहू फी बलदिही, जिस बंदे दी रोजी अपने शहर च अल्लाह लिख छोड़े ओ भी बड़ी सहादत वाला है, ओ भी बड़ा सहादतमंद है। रोजी की खातिर कितने लोग कोई दुनिया के केड़े कोने ते, कोई केड़े कोने ते साल हा साल अपने घर नाल राबता मुनकते है, घर आना नसीब नहीं। तो कई ऐसे खुश नसीब जिथे पैदा होए अल्लाह ने उन्हें रोजी भी उठाई लिख छोड़ी। हजरत अली फरमाया वो बंदा भी सहादत वाला है जिदी रोजी उसके शहर च होवे। सुभान अल्लाह। तो अपने वतन नाल मोहब्बत जेड़ी है ये इंसान की तबीयत का क्या है, तकाजा है। मक्का विचों एक बंदा मदीना पाक पहुंचा, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा मौजूद हैं, अल्लाह के पाक पैगंबर की महफिल च वो बंदा आया, ना उदा है हजरत असील रजी अल्लाह तआला अन्हो। अल्लाह के पाक पैगंबर की महफिल लगी हुई है, सैयद आयशा सिद्दीका कहदियन कि ए मक्का विच आवण वाले सानू मक्का के हालात सुना, सानू के कर मक्का के हालात सुना। एक इंसान की तबीयत है, कोड़सारंग कोई बंदा बाहर जाए तो जेड़े बाहर लोगों को पुछते हैं भाई कोड़सारंग का अल्लाह हो अल्लाह, कैमरा लगा हुआ है हामिद साहब तो सारे की जियारत करा दे, कितने लोग ये कह दें इन्हों के कैमरा घुमाया करो ताकि असी अपने बजुर्गों को चाचिया मामिया वेख लीए जेड़े बाहर बैठे, क्यों कि दिल में अपने इलाके की क्या है मोहब्बत है। हजरत आयशा फरमाया कि कोई मक्का दे हालात सुना, हजरत असील फरमाते हैं कि मक्का दी जेड़ी फलां घास आई वो खुश्क हो गई है, फलां पहाड़ी दी ये हालत हो गई है, फलां रास्ता इंजे फलां इंजे, जेड़े वेले हालात उन्होंने बयान किए मेरे पैगंबर ने फरमाया हसबुका या असील ला तुहज़िना, ए असील बस काफ़ी है हुण ज़्यादा सानू परेशान अल्लाह हुण सानू ज़्यादा परेशान न कर। तो अपने वतन नाल मोहब्बत मैं साबित ये करना चाहना इंसान की तबीयत का तकाजा है, लिहाजा असी भी अपने मुल्क नाल के करते हैं बोलो मोहब्बत करते हैं। मोहब्बत सिर्फ ये नहीं कि बंदा झंडियाँ ला गिने बैज ला गिने मोटरसाइकिलों के सलंसर कट के ते पूरे शहर का अमन तबाह कर छोड़े, ये तरीका नहीं। बल्कि मोहब्बत का मतलब ये कि हर लिहाज नाल असा अपने मुल्क का तहफ्फुज ते दिफा करन वास्ते हर वक्त मुस्तैद ते तैयार रहना। अल्लाह अल्लाह। 14 अगस्त ते रस्मी खुशी नहीं मनावनी बल्कि एक तजदीद अहद करना है कि असा अपने मुल्क नाल की है वफादारी करन वास्ते तैयार। और तीसरी चीज़ जेड़ा हर इंसान पसंद करता है वो है अमन। हर बंदा पसंद करता है आज़ादी भी होवे, अपने वतन नाल मोहब्बत भी हर बंदे दी पसंद है और अमन भी हर बंदा की करता है पसंद करता है। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह के फरमाया जदा दुआ की थी ना सूरह बकरा आयत नंबर 126 फरमाया इज कॉल इब्राहिम रब्बि जाल हाजा बलदन आमिना, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं ऐ अल्लाह इस शहर को अमन का गहवारा बना छोड़। केड़ी शहर का गहवारा बना छोड़? अमन भी अल्लाह की बहुत बड़ी नियामत है, अल्लाह अमन की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह कल बाद नमाज़े इशा
درس قرآن ہوگا،